मुझे लड़कियों के नेचर का सबसे अच्छा पार्ट लगता है, आप किसी रैंडम स्ट्रेंजर लड़की के सामने चीख दो, हाँ चीख, गॉड ब्लेस। कौन थी? कौन देगी गॉड ब्लेस? लौंडे वोंडे नहीं करते गॉड ब्लेस एक दूसरे मुंह पे चीख के हंसते। अच्छा क्या है, तमीज कर लिया कर थोड़ा यार। अंकल लोग भी नहीं देखा कभी गॉड ब्लेस, उनको तो अपनी लगी रहती है, खुद ही चीख मार के, अच्छा माता रानी मेरी रक्षा करे, मैं बच जाऊं सेल्फ ब्लेस। लड़कियां करती काफी, गॉड ब्लेस, ब्लेस यू। तो मैं आपको एक चीज बता दूं, जितने भी यहाँ सिंगल लौंडे हैं ना, तुम्हें समझ नहीं आता ना कि फर्स्ट कॉन्वर्सेशन कैसे इनिशिएट करें। चीख दो, हाँ बहुत सही काम करता है यार। जैसे सामने सुंदर लड़की आ रही, तुमने चीख दी, हाँ गॉड ब्लेस आकाश। मैंने ही चीखा था। नाइस टू मीट यू।